हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। आई होप कि आप अच्छे होंगे। फ्रेंड, आज हम आपको बताने वाले हैं कि आपके फ़ोन में नोटिफिकेशन रिंगटोन कैसे चेंज करेंगे। तो फ्रेंड, बहुत ही सिंपल इजी स्टेप बताएंगे। आपको देखना है और फॉलो करना है। वीडियो की पूरी जानकारी लेने के लिए वीडियो लास्ट तक जरूर देखना है। अगर फ्रेंड आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेल आइकन दबाइए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो फ्रेंड, आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा फ़ोन में सेटिंग को ओपन करना। ओपन करने के बाद में इस प्रकार का इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा फ़ोन में। यहाँ पर आपको साउंड के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपको इस प्रकार का इंटरफेस ओपन होगा। जैसे कि आपको यहाँ पर अपने फ़ोन में यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा फ़ोन में नोटिफिकेशन रिंगटोन। तो आपको यहाँ पर नोटिफिकेशन रिंगटोन जैसे कि आपको अपने फ़ोन में एडवांस पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा नोटिफिकेशन साउंड। तो आपको यहाँ पे क्लिक करके अपने फ़ोन में कोई भी नोटिफिकेशन रिंगटोन चेंज कर सकते हैं। इस प्रकार अपने फ़ोन में नोटिफिकेशन रिंगटोन चेंज करेंगे। यहाँ से आपको ओके कर देना। तो इस प्रकार अपने फ़ोन में नोटिफिकेशन रिंगटोन में भी करेंगे। अगर फ्रेंड आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो गाइस तो वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अपने नेक्स्ट